कभी ऐसा होता है कि गाड़ी चला रहे हों और अचानक इंजन में एक अजीब सी कपकपाहट महसूस हो सकता है ये इंजन मिसफायर हो। एक ऐसी प्रॉब्लम जिसे अक्सर लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन ये किसी बड़ी खराबी का पहला सिग्नल हो सकती है। तो आज हम इसी गुत्थी को सुलझाएंगे और समझेंगे कि आखिर ये होता क्या है। क्या गाड़ी चलाते समय, खासकर जब रेस देते हैं, तो ऐसा महसूस होता है कि गाड़ी थोड़ी हिचकिचा रही है या हल्के हल्के झटके ले रही है? अगर हाँ, तो ये इंजन मिसफायर का एक बहुत ही आम लक्षण हो सकता है। तो चलिए सबसे पहले उन लक्षणों या सुरागों की बात करते हैं जो ये बताते हैं कि इंजन के अंदर कुछ तो गड़बड़ है, मतलब शायद मिसफायर हो रहा है। इन लक्षणों पर जरा गौर कीजिए। इंजन का कांपना या झटके मारना, पावर में एकदम से कमी महसूस होना, मतलब आप रेस तो दे रहे हैं पर गाड़ी में वो जोर नहीं लग रहा। और अगर अचानक से गाड़ी का माइलेज गिर जाए, मतलब वो ज्यादा पेट्रोल या डीजल पीने लगे, तो ये भी एक वार्निंग साइन है। डैशबोर्ड पर जलती हुई चेक इंजन लाइट तो समझ लीजिए गाड़ी का अलार्म है। और हाँ, साइलेंसर से आने वाली वो पॉप पॉप की आवाज, ये पक्का सबूत है कि इंजन के अंदर कंबशन ठीक से नहीं हो रहा है। तो लक्षण तो हमने देख लिए, पर ये मिसफायर आखिर है क्या भला? चलिए अब इसकी तकनीकी परिभाषा को बिल्कुल आसान भाषा में समझते हैं। इसे ऐसे समझिए, इंजन के हर सिलेंडर को एक छोटा सा धमाका करना होता है ताकि गाड़ी को पावर मिले। जब कोई सिलेंडर अपना ये काम सही टाइम पर और सही तरीके से नहीं कर पाता, यानी धमाका करने से मिस कर जाता है, तो बस उसी को मिसफायर कहते हैं। ये एक तरह से अधूरा कंबशन है, जैसे गीली लकड़ी को जलाने की कोशिश करना। देखिए, इंजन के अंदर ये जो धमाका होता है वो एक रेसिपी की तरह है। इसके लिए 4 चीजें एकदम सही मात्रा में चाहिए। एक अच्छी तगड़ी चिंगारी, सही मात्रा में फ्यूल, हवा और फ्यूल का एकदम सही मिक्सचर, और सिलेंडर के अंदर भरपूर दबाव यानी कंप्रेशन। अगर इनमें से एक भी चीज ऊपर नीचे हुई तो नतीजा होता है मिस फायर। अब हम आते हैं अपनी पड़ताल के सबसे अहम हिस्से पर। आइए एक एक करके मिसफायर के असली मुजरिमों को पकड़ते हैं। ज्यादातर मामलों में, मतलब करीब करीब 80% केसेस में मिसफायर की जड़ इग्निशन सिस्टम में ही छिपी होती है। ये सबसे कॉमन विलन है। जैसा कि इस टेबल में साफ दिख रहा है, खराब स्पार्क प्लग जिस पर शायद कार्बन जम गया हो, वो या तो बहुत कमजोर चिंगारी देगा या देगा ही नहीं। इसी तरह खराब इग्निशन कॉइल वो जरूरी हाई वोल्टेज ही नहीं बना पाएगी जिससे चिंगारी पैदा होती है। और अगर तार या कैप ही खराब है तो बिजली स्पार्क प्लग तक पहुंचेगी ही कैसे? नतीजा सिलेंडर ठंडा पड़ जाएगा, मतलब मिसफायर। अच्छा, मान लीजिए चिंगारी तो एकदम फर्स्ट क्लास है, तो हमारा अगला शक किस पर जाएगा? जाहिर है फ्यूल पर, क्योंकि बिना फ्यूल के आग लगेगी कैसे, है ना? तो चलिए अब जरा फ्यूल सिस्टम की पड़ताल करते हैं। यहां देखिए, अगर फ्यूल इंजेक्टर गंदे फ्यूल या कार्बन की वजह से जाम हो गया तो बेचारे सिलेंडर को फ्यूल ही नहीं मिलेगा। इसी तरह एक कमजोर फ्यूल पंप इंजेक्टर्स तक सही प्रेशर से फ्यूल नहीं भेज पाएगा। या फिर हो सकता है कि फ्यूल फिल्टर ही चोक हो गया हो, जो फ्यूल के पूरे बहाव को ही रोक देता है। हमारा तीसरा संदिग्ध है एयर इनटेक सिस्टम। कंबशन के लिए सिर्फ फ्यूल ही नहीं, हवा भी उतनी ही जरूरी है। और सबसे जरूरी है दोनों का सही अनुपात। अगर एयर फिल्टर बंद है तो हवा कम पहुंचेगी और मिक्सचर रिच हो जाएगा, यानी फ्यूल ज्यादा हवा कम। वहीं अगर किसी टूटे हुए पाइप से वैक्यूम लीक हो रहा है तो फालतू की हवा इंजन में जाएगी और मिक्सचर लीन हो जाएगा, यानी हवा ज्यादा फ्यूल कम। दोनों ही सूरतों में नतीजा होगा मिसफायर। खराब सेंसर भी ECU मतलब गाड़ी के कंप्यूटर को गलत डेटा भेजकर ये प्रॉब्लम पैदा कर सकते हैं। अब हम उन कारणों पर आते हैं जो सबसे ज्यादा खतरनाक और सीरियस माने जाते हैं, और यहां लापरवाही की कोई गुंजाइश नहीं है। अब बात करते हैं इंजन के दिल की। अगर इंजन के वाल्व्स, पिस्टन रिंग्स या हेड गैस्केट जैसी ज़रूरी चीज़ों में कोई बड़ी खराबी आ जाए तो सिलेंडर के अंदर वो प्रेशर ही नहीं बन पाएगा जो फ्यूल को जलाने के लिए ज़रूरी है। ये कुछ वैसा ही है जैसे किसी पिचकारी में छेद हो जाए। आप कितना भी जोर लगा लें, पानी तेज़ी से बाहर नहीं आएगा। वैसे इग्निशन, फ्यूल, एयर और कंप्रेशन के अलावा भी कुछ और टेक्निकल कारण हो सकते हैं जो कभी-कभी मिसफायर की वजह बन जाते हैं। इनमें शामिल है इंजन के टाइमिंग का आउट हो जाना, गाड़ी के कंप्यूटर यानी ECU में कोई सॉफ्टवेयर की दिक्कत, एमिशन सिस्टम में EGR वॉल्व का अटक जाना, या फिर ठंडे इंजन को स्टार्ट करते वक्त किसी सेंसर का खराब होना। एक अच्छा मैकेनिक इन सभी पहलुओं की भी जांच करता है। मिसफायर को नज़रअंदाज करना एक बहुत बड़ी गलती क्यों है? चलिए अब देखते हैं कि इससे गाड़ी को कितना बड़ा और कितना महंगा नुकसान हो सकता है। अगर मिसफायर लगातार होता रहे तो बिना जला हुआ फ्यूल एग्जॉस्ट में जाता है
और कैटालिटिक कन्वर्टर को जला देता है, जो कि एक बहुत ही महंगा पार्ट है। इसके अलावा इंजन ओवरहीट हो सकता है, पिस्टन और सिलेंडर की दीवारों को नुकसान पहुंच सकता है और सबसे खराब हालत में तो इंजन सीज भी हो सकता है। तो अब जब हम समस्या और उसके खतरों को अच्छी तरह समझ चुके हैं तो सवाल ये उठता है कि इसकी सही पहचान कैसे की जाए और इससे बचा कैसे जाए। देखिए, एक प्रोफेशनल मैकेनिक एक सिस्टम से काम करता है। सबसे पहले एक OBD स्कैनर, जो गाड़ी के डॉक्टर की तरह है, उससे गाड़ी के कंप्यूटर में स्टोर हुए एरर कोड्स पढ़े जाते हैं। जैसे P0301 कोड का मतलब है कि सिलेंडर नंबर 1 में मिसफायर है। कोड मिल जाने के बाद फिर स्पार्क प्लग, इंजेक्टर, कंप्रेशन और वैक्यूम लीक की एक-एक करके जांच की जाती है। और इससे बचने का सबसे अच्छा तरीका है नियमित देखभाल। गाड़ी की समय पर सर्विस कराएं, सही ग्रेड का फ्यूल इस्तेमाल करें, स्पार्क प्लग्स को कंपनी के बताए इंटरवल पर बदलवाएं और एयर फिल्टर को हमेशा साफ रखें। ये छोटे-छोटे कदम बड़ी-बड़ी समस्याओं को आने से रोक सकते हैं। आखिर में इस बात को हमेशा याद रखना जरूरी है, मिसफायर कोई छोटी-मोटी समस्या नहीं है। ये इंजन के अंदर चल रही किसी सीरियस खराबी का एक सिग्नल हो सकता है। इसकी जल्दी पहचान और सही मरम्मत से हजारों रुपए बचाए जा सकते हैं। तो इस सारी जानकारी के बाद एक सवाल खुद से पूछना बनता है, गाड़ी की अगली सर्विस कब ड्यू है? क्योंकि पहले से ध्यान रखना ही सबसे समझदारी